हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 13C फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi 13C फ़ोन है और इस फ़ोन में आप लोगों को साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपके फ़ोन में जो है साउंड नहीं आ रहा है या साउंड जो है बहुत ही कम हो गया है, तो कैसे आप लोग जो इस साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो एडजस्ट करने के लिए वॉल्यूम्स है, इन सब को फुल कर देना है। फुल करने के बाद आप लोगों का साउंड प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक साइलेंट मोड का ऑप्शन है। अगर आपके फ़ोन में जो है ये साइलेंट मोड का ऑप्शन ऑन रहेगा तब भी आपके फ़ोन में जो है कॉल आने पर या नोटिफिकेशन आने पर साउंड नहीं आएगा, तो इसको ऑफ़ कर दीजिए। ऑफ़ करने के बाद नीचे देख सकते हैं और एक ऑप्शन है साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड। तो अगर आपके फ़ोन में जो ये ऑप्शन ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में जो है गेम्स, म्यूज़िक, वीडियोस एंड अदर ऐप्स का जो साउंड है वो आपके फ़ोन में नहीं आएगा। तो यहाँ पर से इसको भी आप लोग ऑफ़ कर दीजिए। तो ये सब करने के बाद आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा आपका साउंड प्रॉब्लम, तो यहाँ पर आप लोगों को और एक सेटिंग्स में आप लोगों को दिखा देता हूँ। उसके लिए आप लोगों को सेटिंग्स में आना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे एक एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद एक्सेसिबिलिटी का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि हियरिंग का ऑप्शन है, हियरिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑडियो लेफ़्ट एंड राइट का ऑप्शन होगा। तो अगर आपके फ़ोन में जो एकदम लेफ़्ट में होगा तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, और अगर एकदम लेफ़्ट में होगा, राइट में होगा, तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम मिलेगा। तो इसको जो आप लोगों को बैलेंस करके रखना है, मतलब बीच में देख सकती है जो वाइट लाइन है, इस लाइन पे आप लोगों को इसको कुछ इस तरीके से टच कर देना है। एकदम बैलेंस हो जाएगा और आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो आप लोग अपने Redmi 13C फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।